आज मैं आप लोगों के लिए नई वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें हम हमेशा गाड़ियों के यूजर्स को एजुकेट करते हैं। मेरी वीडियोस जो है मैकेनिक हज़रात के लिए नहीं होती, मेरी वीडियोस जो है कार ओनर्स के लिए। अब ये गाड़ी जो है ये मेरे बड़े अच्छे दोस्त की गाड़ी है। इस गाड़ी में मसला ये आ रहा है कि इसमें जब गाड़ी स्टार्ट करो तो नॉइज़ एक आ रही थी बेल्ट वाली से, और वो नॉइज़ जो थी वो या तो वाटर पंप की नॉइज़ थी, जिसको वाटर बॉडी कहा जाता है, या फिर जनरेटर की नॉइज़। अब भाई कंफ्यूज थे कि किस चीज़ की नॉइज़ है। अब इस चीज़ को पकड़ना कैसे है, आपने तो हमको आइडेंटिफाई कैसे करना है, पिन पॉइंट, वो हम उसके बारे में बताएंगे आपको। और हम तो क्योंकि इसका ऑलरेडी डायग्नोज कर चुके हैं कि मसला क्या है, हम उसके लिए पार्ट्स भी परचेज करके ला चुके हैं, तो आपको करने का प्रोसीजर भी बताएंगे इसमें। तो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने ये काम करना है कि अभी हम स्टार्ट करके आपको गाड़ी स्लिम दिखा रहे हैं, क्योंकि गाड़ी पे गर्म हो जाएगी तो पार्ट्स को हाथ लगाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। हम आपको बंद गाड़ी पे डायग्नोज करना सिखाएंगे कि आपने डायग्नोज किस तरह से करना है। सबसे पहले हम इसको डिस्कनेक्ट करेंगे कि हमने तो पार्ट्स चेंज करने, इसलिए हम चीज़ें भी खोलेंगे साथ। ये गाड़ी का एयर क्लीनर है, इसके यहाँ पर एक बोर्ड लगा था और एक यहाँ पर क्लैम्प था। इस क्लैम्प को मैंने खोल लिया है। अब हम इसको करेंगे यहाँ से गाड़ी से डिस्कनेक्ट, और इसको डिस्कनेक्ट करके हम साइड पर रख लेंगे, क्योंकि ये हमारी डिस्टर्बेंस नहीं होगी। अब जो गाड़ी में प्रॉब्लम आ रहा था ना, वो प्रॉब्लम आ रहा था यहाँ से आवाज़ आ रही, जहाँ पर गाड़ी का वाटर पंप भी आता है और गाड़ी का जनरेटर भी आता है, और कंप्रेसर तो आगे की तरफ है, वहाँ से शोर नहीं आ रहा था। तो हम क्या करेंगे, इस बेल्ट को उतारेंगे, और इस बेल्ट को उतारने के बाद जो है हम फिर इसको मैनुअली जो इसकी पुलीज को घुमा के चेक करेंगे। जिस पुली के अंदर से शोर आ रहा है, इसका मतलब है उसमें काम है, वो ख़राब है चीज़, उसका बैरिंग ख़राब है। अब अगर वाटर पंप के अंदर से शोर आ रहा हुआ तो हम वाटर पंप चेंज करेंगे। अगर जनरेटर के अंदर से आ रहा हुआ तो हम इसके बैरिंग्स चेंज करेंगे। जनरेटर जो है वो रिपेयरेबल होता है, इसके बैरिंग चेंज हो जाते हैं। अक्सर गाड़ी में रिपेयरिंग हो जाती है, जबकि जो वाटर पंप है वो चेंज ही करना पड़ता है, आपको रिप्लेस करना पड़ता है। तो हम आपको सबसे पहले ये दिखाएंगे कि आपने इसको डायग्नोस कैसे करना है, फिर आपने चेंज कैसे करना है। अब ये वाला जो बोल्ट है, ये जनरेटर की एडजस्टमेंट के लिए बोल्ट होता है, जिसको अल्टरनेटर कहते हैं गोरे। इसको लूज किया मैंने, लूज करके हम इसको कर लेंगे आगे। अब आगे करने से हमारा जो बेल्ट है ये इस पे से उतर जाएगा। बेल्ट उतार के आप साइड पे कर लें। अब आपने जो एक एक पुली को ना पकड़ के हाथ से घुमाना है। अब ये वाटर पंप की पुली को घुमाएंगे हम। इसमें आप आवाज़ सुन रहे हैं, इसका मतलब है इसके अंदर से शोर आ रहा है और ये इसके बैरिंग्स खराब हो चुके हैं। अब इसी तरह हम जो जनरेटर इसको भी घुमा के चेक करते हैं। उसमें शोर नहीं है, इसका मतलब है जनरेटर के बैरिंग्स ठीक है, और हमारे वाटर पंप जो है इसके बैरिंग्स खराब है। वाटर पंप जो है उसको हम जब बाहर निकालेंगे तो आपको बताएंगे कि वाटर पंप को आपने डायग्नोज किस तरह से करना है। एक तो ये आपको आवाज़ आ गई है, जब बेल्ट चढ़ा हुआ था तो यूजर्स को समझ नहीं आती कि शोर कहाँ से आ रहा है। एक और इसमें चीज़ होती है, ये जो ऊपर आपको सुराख नजर आ रहा है, ये वाला सुराख, इसको कहते हैं वीप होल। ये वाला, ये वीप होल दो होते हैं, अक्सर गाड़ी में ऊपर भी होता है नीचे भी होता है। तो जब इसके अंदर सील्स खराब हो जाती हैं तो यहाँ से भी गाड़ी का कूलेंट बाहर आना शुरू हो जाता है। तो जब वीप होल से पानी बाहर आए या कूलेंट बाहर आए या ये आवाज़ करना शुरू करे तो इट्स टाइम कि आप इसको रिप्लेस करें। जो मेन पुली है इसको खोलेंगे, मेन पुली के साथ ही 4 बोल्ट लगे हुए होते हैं। ये हैं 8 mm के बोल्ट्स हैं, ठीक है। ये 4 बोल्ट डिस्कनेक्ट करेंगे। सेंटर वाला मेन बोल्ट खोलने की जरूरत नहीं है, पुली इसकी आ जाएगी बाहर। जब पुली बाहर आएगी इसकी, उसके बाद हमने जो नेक्स्ट इसका काम करना है वो ये करना है कि हमने इसका गाड़ी का टाइमिंग बेल्ट का कवर खोलना है, टाइमिंग बेल्ट खोलना है, क्योंकि इसकी जो वाटर पंप है वो उसके पीछे है। तो अब सबसे जो पहला प्रोसेस है हमारा, वही मेन प्रोसेस है कि हमने इसकी जो मेन पुली है उसको डिस्कनेक्ट करना है गाड़ी से। ये हमने मेन पुली गाड़ी की जो है बाहर निकाल ली है, और ये 4 बोल्ट हैं जो हमने खोले हैं। बीच वाला मेन बोल्ट खोलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो इसकी से छोटी वाली गिरारी है जिसमें टाइम बेल्ट चढ़ा होता है उसको बीच में रहने देना, उसको हमने नहीं निकालना। हम सिर्फ कवर खोलेंगे। कवर जो है इसके पीछे आ रहा था, ये देखिए छुप रहा था इसके, तो ये हमने सिर्फ इस वजह से खोला है ताकि हम कवर को निकाल सकें। अब हम पहले इस पुली को उतारेंगे, फिर कवर उतारेंगे, क्योंकि इसके जो आपकी वाटर पंप है इसके 2 बोल्ट नीचे हैं। 4 जो है इसके 10 mm के ये बोल्ट्स हैं, इनको लूज़ करेंगे, इनको निकालेंगे, और हमारी ये जो पुली है ये आ जाएगी बाहर। जो आपके नट्स, इनको फैसनर्स भी कहते हैं, इनको आपने प्रॉपर जगह पर सिक्योर करके रखना है ताकि मिस ना हो। तो मेरी प्रैक्टिस ये होती है कि मैं पुली के ऊपर ही लगा लेता हूँ ताकि वो बाद में ढूंढने को पड़ेगा। अभी हम टाइमिंग कवर के सारे जो शूज़ लगे हुए हैं इसके सब हम खोल रहे हैं ताकि हम कवर को आगे से हटा सकें। बिगनर्स के लिए गाइड ये है कि उन्होंने जब भी टाइमिंग बेल्ट गाड़ी का उतारना है, या तो वो वाइटो लेकर उस पर निशान लगा लें और निशान के साथ मैच कर लें, या फिर गाड़ी की टाइमिंग जो है वो मिलाकर कट्स के हिसाब से फिर गाड़ी की टाइमिंग खोलें। ये आ गया जी हमारा टाइमिंग कवर बाहर, और अब ये जो बोल्ट है इसके ये बिल्कुल उसके सामने आ रहे थे, तो हमने इसको इसलिए खोला ताकि बोल्ट जो है उनको हम कर सकें लूज़। टाइमिंग बेल्ट के हमने मार्क पहले इसके लाइन किए थे। ये वाला मार्क इसका यहाँ पर आता है, और ये वाला मार्क जो था ये वाला इसका ऊपर आता है। इस गाड़ी में 2 मार्क, एक मार्क यहाँ पर भी है, तो मैंने इसके ऊपर तार लगा लिए अपनी आइडेंटिफिकेशन के लिए। मेरे पास वाइटो नहीं था तो मैंने तार लगा दिया, ठीक है।
ताकि आपसे आगे पीछे भी हो जाए तो आप उसको वापस अलाइन कर दें। नीचे वाली टाइमिंग एक ही होती है, ऊपर 2 कट्स होते हैं। अब उसके बाद हम ये जो वाटर पंप है इसको खोलेंगे, इसके बोल्ट्स को, और हम इसका वाटर पंप पुराने वाला बाहर निकालेंगे और नया वाला लगा देंगे। हमने पुराना वाटर पंप गाड़ी में से बाहर निकाल लिया है और ये होता है इसका इम्पेलर जो पानी को या कूलेंट को घुमाता है। इसके मैंने आपको बताया 2 वीप होल होते हैं, एक ऊपर होता है टॉप पे और एक होता है बॉटम पे। अगर आपकी गाड़ी का वाटर जो है या कूलेंट जो भी है वो आपके बेल्ट्स वाली साइड से लीक कर रहा है तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये वाटर पंप जो है ये खराब होता है। यहाँ से वीप होल से पानी या कूलेंट बाहर आ रहा होता है, या फिर इसके यहाँ पर जो गैस्केट होती है जिसको यहाँ पर जैन भी कहते हैं वो लीक होती है और यहाँ से पानी जो है या कूलेंट बाहर आ रहा होता है। अभी आप इसकी आवाज़ सुने। अभी हम आपको इसकी गेयर जो नई वाली है हम उसकी आवाज़ से कराते हैं ताकि आपको डिफरेंस पता चल जाए दोनों में। एक ये रेजिस्टेंट भी है, ये ओवर स्पिन नहीं कर रही, उसमें से आपको आवाज़ भी नहीं आ रही। अब उसके बाद ये जो मेटिंग सरफेस है जहाँ पर इसकी गैस्केट लगेगी या जैन इसको आप कह लें, उसको पहले आपने साफ़ करना है। और साफ़ करने के लिए रेजर ब्लेड लेने हैं, पेपर कटर का ब्लेड लेने हैं, उससे इसको प्रॉपरली साफ़ करें। पहले साफ़ करने के बाद आपने नई लगानी। अगर ये साफ़ नहीं होगी तो फिर लीकेज बंद नहीं होगी। पुरानी जो है इसके रेजिड्यू आपने उतारने हैं। ये देखें इसमें पुरानी के रेजिड्यू आ रहे हैं। पंप है और ये इसके साथ जो है किट के अंदर ही इसकी गैस्केट भी आई है। इसको गोरे जो भी मेटिंग सरफेस के बीच में हम लगाते हैं ना उसको गैस्केट कहते हैं। हमारे यहाँ जो हमारे मैकेनिक हज़रात हैं उनको असल में तालीम कम होने की वजह से उनको नहीं मालूमात होती, तो वो गैस्केट सिर्फ उसी को कहते हैं जो हेड के अंदर लगता है। जबकि इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उनको गैस्केट कहा जाता है। यहाँ पर उसे जैन कहते हैं, तो आप जैन कहें गैस्केट इसको कहें। इसको लगाने से पहले आपने थोड़ी सी बिल्कुल हल्की हल्की सी सिलिकॉन अपने अप्लाई कर लेनी ताकि वो एज ए सीलेंट का काम करे। एक और चीज़ आपको बता दें कि गोरे जो है वो हर जगह पर सिलिकॉन अप्लाई नहीं करते। इसकी वजह ये है कि वो गाड़ी को खोलते भी तरीके से हैं, पेचकस वगैरह से नहीं खोलते। हमारे यहाँ पर क्या होता है कि मैकेनिक जो है वो अपना टाइम बचाने के लिए पेचकस से खोलते हैं, उससे पेचकस से निशान पड़ जाता है। अब वो जो निशान का ग्रूव जो पड़ता है आपका, वहां से गाड़ी ऑयल या पानी लीक करती है, तो उसको कवर करने के लिए फिर सिलिकॉन लगाया जाता है। अब मैं सिलिकॉन स्पेशली लगा रहा हूँ एहतियातन। ये सरफेस तो ठीक है, लेकिन जो गाड़ी की सरफेस है वो सरफेस जो है, अब गाड़ी पुरानी है, पहले क्या पता कितनी बार इसमें डल चुकी हो, तो डाउट ना छोड़ें। इसके लिए इससे बेहतर है कि आप अप्लाई करें, सिलिकॉन लगा लें। अब इस पे जो मैंने सिलिकॉन लगाई है इसको बिल्कुल हल्का सा करना है आपने। इतना ना हो कि आप इसको प्रेस करें तो अंदर भी निकल जाए बाहर भी निकल जाए। बिल्कुल हल्की हल्की से लगानी है आपने। इसी को आपने जो है पूरे के ऊपर इसको अप्लाई कर लेना है। अभी जो एक्सेसिव मेरी उंगली के ऊपर आई है, इस एक्सेसिव को मैं ये फिट करने के बाद इसके ऊपर लगा दूंगा।